अस्सलाम वालेकुम जी। इस टाइम आप देख रहे हैं पूरा मुल्क, पूरा हमारा जो पाकिस्तान है वो इस टाइम सैलाब की ज़द में है। इस टाइम जो सूरत हाल है पूरे मुल्क की, उसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी कुछ मुकामात ऐसे हैं जहाँ पर सैलाब ने तबाही मचा के रख दी है। उसी तरह अकबूबर में आप देखें, कोहिस्तान, इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान के काफ़ी अज़ला में बहुत ज़्यादा सैलाब आया है, खुसूसन गिज़र में। तो हम आज अपने उन भाइयों के लिए, उन मुतासिर ख़ानदानों के लिए हम इमदादी जो रिलीफ़ जो कहते हैं उसको जमा करने के लिए आज गिलगित आर्ट्स एंड कल्चर कौंसल के प्लेटफार्म से हमारे तमाम जो मेंबरान हैं बेहैसियत सदर और काबिना, और हमारा अमजद नदीम साहब है जो स्पेशल अफराद का जो प्रेसिडेंट है वो भी मौजूद थे, हम इसके भी शुक्रगुज़ार हैं। तो हमारा मकसद ये है कि निकले अपने इन भाइयों के लिए, उन बहनों के लिए जो इस टाइम मुश्किल सूरत हाल में हैं, और मुश्किल की इस घड़ी में आप सब अब भाई बहन बाहर निकले और रिलीफ दे दें और अपने बहन भाइयों के लिए सहारा बने।